ये देखो बच्चों, डॉग। डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं। डॉग घर की रखवाली करता है। ये देखो बच्चों, कैट। कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। कैट चूहे पकड़ती है। ये देखो बच्चों, काऊ। काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। काऊ हमें दूध देती है। ये देखो बच्चों, बुफालो। बुफालो को हिंदी में भैंसा कहते हैं। बुफालो भी हमें दूध देती है। ये देखो बच्चों, हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। हॉर्स तेज दौड़ता है। ये देखो बच्चों, एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। एलिफेंट बहुत बड़ा जानवर है। ये देखो बच्चों, लायन। लायन को हिंदी में शेर कहते हैं। लायन जंगल का राजा है। ये देखो बच्चों, टाइगर। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। टाइगर बहुत ताकतवर होता है। ये देखो बच्चों, कैमल। कैमल को हिंदी में ऊंट बोलते हैं। कैमल राजस्थान में चलता है। ये देखो बच्चों, गोट। गोट को हिंदी में बकरी कहते हैं। गोट घास खाती है। ये देखो बच्चों, सीप। सीप को हिंदी में भेड़ बोलते हैं। सीप हमें ऊन देती है। ये देखो बच्चों, पिग। पिग को हिंदी में सुअर कहा जाता है। पिग कीचड़ में रहती है। ये देखो बच्चों, हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। हैन अंडा देती है। ये देखो बच्चों, रूस्टर। रूस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। रूस्टर सुबह बांग देता है। ये देखो बच्चों, डीर। डीर को हिंदी में हिरण कहते हैं। डीर बहुत सुंदर होता है। ये देखो बच्चों, मोंकी। मोंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। मोंकी शैतानी करता है। ये देखो बच्चों, बियर। बियर यानी भालू। भालू शहद पसंद करता है। ये देखो बच्चों, पांडा। पांडा मांस खाता है। ये देखो बच्चों, फॉक्स। फॉक्स मतलब लोमड़ी। फॉक्स बहुत चालाक होती है। ये देखो बच्चों, ओल्फ। ओल्फ यानी भेड़िया। ओल्फ जंगल में रहता है।